जय हिंद, नमस्कार साथियों। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि बीएसएफ आपका जो फिजिकल भी हो गया, आपका एग्ज़ाम भी पड़ गया, तो आपका रिज़ल्ट कैसे देखना है। अभी जो आप हाल ही में एग्ज़ाम दिए हैं उनका वो वीडियो उनके लिए है जो बीएसएफ यानी एससीएम में आप लोग जो अभी एग्ज़ाम दिए हैं उसका रिज़ल्ट कैसे देखना है। बस आपके मोबाइल डिवाइस में आपको गूगल ओपन कर लेना है या फिर लैपटॉप पीसी में। अब आपको लिखना है OBRESULT, इतना आपको सर्च करना है। उसके बाद थोड़ा सा स्पेस देकर COM आपको लिखना है, जो कि हम अभी लिख रहे हैं। ठीक है, OBRE रिजल्ट आ गया। उसके बाद ये वाला आपको स्पेस एक बार दे देना है, COM। आपको इतना गैप छोड़ देना है, उसके बाद COM लिख देना है। जैसे ही लिखिएगा obresult.com, आपको सबसे पहले आपको यहाँ पे आ जाएगा। देखिए OB रिजल्ट, इसी पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करिएगा। अब आपको कुछ इस प्रकार के एक इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा BSF SCM रिजल्ट 2023, टाइपिंग कब होगा, कैसे देखें रिजल्ट, इसी पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे अब आपको इस प्रकार के इंटरफेस आ जाएगा। पूरा चीज़ों को आप पढ़ सकते हो, और नहीं तो स्क्रॉल कर लेना है। BSF को रिजल्ट है वो कैसे देखना है, उसके बाद आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे देखिए डाउनलोड रिजल्ट, उसके बाद लिंक 1, देखिए लिंक 1, लिंक 2, और यहाँ पे ज्वाइन व्हाट्सएप ग्रुप। तो हमें तो चेक करना है रिजल्ट, तो हमको इसी पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ इसी पर। सो फ्रेंड, जैसे ही आपका रिजल्ट यहाँ पे आ जाता है तो यहाँ पे देख सकते हैं आप PDF इसी प्रकार से डाउनलोड कीजिए, अपना रिजल्ट को देखिए। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में एक चैनल न्यू चैनल का लिंक मिलेगा जो न्यूज से मिलेगा, और वेबसाइट भी है। ठीक है, सबसे पहले ताज़ा खबर उस चैनल पे भी है और वेबसाइट पे दीजिए, जाकर फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और लिंक है डिस्क्रिप्शन में और कॉमेंट बॉक्स में। जय हिंद, जय भारत।